हेलो फ्रेंड्स, टेस्टी ट्विस्ट में आपका स्वागत है। जैसे कि हमें पता ही है विंटर सीज़न चल रहा है, तो विंटर में हमें कुछ ऐसी चीज़ें अपने मील में शामिल करनी चाहिए जिससे कि हम विंटर प्रॉब्लम्स मेनली कफ एंड कोल्ड से बच सकें। तो इसीलिए हम आज से हनी सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जो कि हमारे इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है और हम कफ जैसी प्रॉब्लम्स को फेस कर सकते हैं। तो आज से हम ऐसी ही रेसिपीज़ लेके आएंगे आपके सामने जिसमें मेन इंग्रेडिएंट हनी ही होएगा। तो आज हम बना रहे हैं हनी जिंजर कैंडी। तो आइए देख लेते हैं इसको कैसे बनाना है। हनी जिंजर कैंडी बनाने के लिए मैंने ये एक पैन लिया, गैस को ऑन कर दिया, पैन गरम हो चुका है। अब इसमें मैं 2 टेबलस्पून हनी के डालूंगी। मीडियम फ्लेम पर इसको थोड़ा पकाएंगे। हनी को ऐसे मीडियम फ्लेम पर ही थोड़ा पकाते जाएंगे। 3 से 4 मिनट तक इसको पकाना है ऐसे ही। अब ये 3 मिनट्स हो चुके हैं। अब इसमें हम 2 छोटे चम्मच जिंजर पाउडर के डाल देंगे। अच्छी तरह से हिला लेंगे इसको। अब हमने ये देखने के लिए कि हमारी कैंडी बनने के लिए तैयार हो चुकी है कि नहीं, इसको चेक करने के लिए हम एक बाउल में पानी लेंगे। इस पानी में हम 1-2 ड्रॉप्स इस हनी जिंजर की डाल देंगे। अब इसमें देखेंगे कि ये हार्ड होती है कि नहीं। ये देखिए, ये वो ड्रॉप हनी जिंजर की ऐसे बन गई हार्ड होकर। तो इसका मतलब अब हमारी ये कैंडी बनने के लिए तैयार हो चुकी। अब इसमें 1.5 टीस्पून हम पाउडर्ड शुगर का डाल देंगे ताकि ये जो जिंजर का तीखापन है वो कैंडी में ना आए। गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। दो मिनट्स के लिए इसको हम ऐसे ही ठंडा करेंगे। इस तरह से इसको हिलाते जाएंगे जब तक ये थोड़ा और ठंडा ना हो जाए। ये अब काफ़ी ठंडा हो चुका है। अब हम इसको हाथ से करेंगे। अब हाथों पे मैंने थोड़ा घी लगा लिया है। ये चेक कर लेना है कि आपके हाथ बिल्कुल साफ़ हो। अच्छी तरह से धो लेने हैं हाथ। अब हम इसको हाथ से करेंगे। इसको हम हाथ में इस तरह से इसको इस तरह से खींच कर इस तरह से कितनी बार खींचते जाएंगे, 5-6 बार इसको खींचते रहना है। इसको इस तरह से खींचते रहेंगे जब तक कि इसका कलर थोड़ा लाइट सा नहीं हो जाता। अब इसको हम इस तरह से गोल गोल सी शेप दे देंगे। अब हम इसको कैंची से काटते जाएंगे। अब मैं इसको बटर पेपर में इस तरह से रैप करके रख दूंगी।
देखिए हमारी ये हनी जिंजर कैंडी बनकर तैयार हो चुकी है। आप खाने के बाद रोज़ एक खा सकते हैं, तो इससे आपकी कफ की प्रॉब्लम नहीं रहेगी। इसमें मैंने थोड़ी सी पाउडर शुगर डाली है, इसका जिंजर का तीखापन कम करने के लिए। आप उसकी क्वांटिटी को थोड़ा ज़्यादा या कम कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी ये अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।